आता हा मराठवाडाने मग पुढ विदर्भाचा पक्ष संघटना त्यांच्याशी संवाद साधणं सर्व पदानी त्यात तो जातीय ते निर्माण केलं आहे ते निर्माण केलं आहे त्याच्यासाठी सामाजिक संघटना असतील किंवा काही सीच्या आणि मथा विभागांच्या संघटना आहेत त्यांना भेटणं त्यांचे प्रश्न समजून घेणं आणि त्यांना त्यांचे प्रश्न समजून ते मार्गी कसे लावता येईल कारण की आता आमची सत्ता येणारच आहे काळ्या मांगण्यावरती वेग आहे तर आम्हाला हे प्रश्नही समजून घ्यायचे आहेत आणि हे जे आता बी जे पीनी जे धार्मिक तेढ आणि सगळ्या जात धर्मामध्ये जे आता वातावरण करून टाकलेलं आहे या संदर्भाने आमचा हा हे नितेश राणे असतील किंवा त्यांनी बी जे पी आहे त्यांना सोडलेले लोक खरं तर पहिला प्रश्न आहे की महाराष्ट्रामध्ये आपल्याला हे जे वातावरण दिसतंय की जो लॉ एन ऑर्डर नाही आहे हे जे आता ते गृहमंत्री ते काय करत म्हणजे त्यामुळे काही एफ आय आर होत नाही घरात घुसून मार म्हणजे तेवढी मोठी दादागिरी आहे तर किंवा तुम्ही परवा दिवशी जर बघितलं असेल की मालवणचा तिथं छत्रपती शिवाजी महाराजांचा जो किल्ला धासण आहे तिथं कसली दादागिरी संली होती म्हणजे पोलीस पोहोचताय आणि तिथं ते राणे असे अंगावर जाऊन बोलत आहे आणि याच्यावर फडणवीस काहीच करत नाही आहे या महाराष्ट्रातली जनता उघड्या डोळ्याने बक्की हे सगळं आणि हे जे बोलतात ना दीपुटा ना नितेश राणे की आम्ही घरात घुसून मारणार आहे अरे हा महाराष्ट्र छत्रपती शिवाजी महाराजांचा महाराष्ट्रांनी विचार घेऊन जाणार हा महाराष्ट्र आणि त्यामुळे तुम्ही घरात घुसून जर मारत असाल तर रह येणाऱ्या इलेक्शन मध्ये या महाराष्ट्रातली जनता पुन्हा अत्याचार मांडलेले आहे महाराष्ट्रामध्ये सरकार काहीच करत नाही हे hey, सरकार आपण आता म्हणजे मानतच मी म्हणाले की एक तर ते अनैतिक सरकार आहे असंवैधानिक सरकार आहे त्यामुळं त्यांना कुठलेही विधी निषेध नाहीये छोट्या मुलींच्यावर होणारे अत्याचार म्हणजे बदलापूरची घटना गेली तुम्ही सगळे पत्रकार आहात ते बदलापूरची घटना घडल्यानंतर सलग घटना घडतात सलग आणि हे इतके शांत बसलेले आहेत त्याला काही घेणं देणं नाही म्हणजे तुम्हाला त्यांना भीती नाही आहे कुणाला की मुलींवर अत्याचार होत आहेत हा जो महाराष्ट्र येणार तो सावित्रीबाई महाराष्ट्र माझ्या दिवूच आहे आणि म्हणून एकीकडं तुम्ही काही बहिणीला ते माझी लाडकी बहीण म्हणता माझी लाडकी बहीण म्हणता आणि माझी लाडकी बहीण म्हणताय आणि त्या महाराष्ट्रामध्ये तिची लेख सुरक्षित नाही किती नाकरताय हे सरकार हे लाडक्या बहिणींना म्हणते

पन्नास कोके घेऊन कोके भाजरांचं जे बोगस सरकार महाराष्ट्रामध्ये सत्तेत आलेलं आहे त्यांच्याकडं कुठलाही अजेंडा विकासाचा नाही त्यांनी काही केलेले नाही म्हणजे ह्या महाराष्ट्रातल्या जे युवक आहेत युवकांना बेरोजगार करायचं काम केलं म्हणजे लाखो युवकांना रोजगार मिळाले असते ते सगळे उद्योगधंदे गुजरातला पाठवले जातात आज लेखीबाळी तर सुरक्षित नाही आहेत म्हणजे तीन चार वर्षाची मुलगी आहे दोन मुली तिच्यावर बलात्कार होतो काय करतात गृहमंत्री गृहमंत्री काय म्हणतात देवेंद्र फडणवीस की तुम्ही ते आता असं म्हणतात की पाठीबाजा असं म्हणायला ते काय झालं तर ते बैलगाडीच्या घालून ते कुत्रा चाललेला असतं तसं मला बोलणार का आता काय चालते काय चालले असाने महाराष्ट्रात आणि म्हणून हे ना करते तिकडं शेतकऱ्यांच्या मालाला आम्ही पाहू तुम्ही सगळे पत्रकार आहात तुम्हाला सोयाबीन असेल कांदा असेल किंवा कांद्याची जी निर्यात यांचं सरकार गेलं ना ते या खड्या टप्प्यात नगर बिगरमध्ये कांद्याचं जे शेतकरी तंबरणूक सोयाबीन असेल किंवा कापूस असेल सगळीकडं शेतकरी ताणला गेला म्हणजे हे प्रश्न त्यांना नाहीच आणि म्हणून आता आपण कुठला प्रश्न घेऊन जायचे तर काय करायचंय तर मग जाति जी में निर्माण कराएं धर्माधर्मा से निर्माण तो एक जानक स कि हा महाराष्ट्र शिवपुलेशाकरण छत्रपति का महाराष्ट्र है इतनी जनता शाहीस आजी बात अभी मैंने आपको बताया कि ये सारे मुद्दे हैं किसी की बेरोजगारी है महंगाई है और ये जो महिलाओं की असुरक्षितता है ये जो मुद्दे हैं जो लोगों के निजी जीवन के अत्यंत इम्पोर्टेंट तो यही सारे मुद्दे यह तो हैं और ये सारे जनता के मुद्दे हैं उनके जीने के मुद्दे हैं। पार्टी हाँ विचार तो हो रहा है अभी मीटिंग होती है अभी महासभा होती तो महाविकास आगाड़ी की वहाँ सब निर्णय हो जाएंगे लेकिन ये हमें मालूम है कि और दलित समाज हो या केवल बसंत मुस्लिम समाज हो उन्हें पूरा महाविकास आगाड़ी को सपोर्ट किया है क्योंकि जो तो बीजेपी का एजेंडा ये रहा है कि जैसे कि राजगढ़ जो है हमारा संविधान फिल्म तो चेंज करेंगे इस करके तो पूरा सपोर्ट इनका रह गया है तो उनको सीट तो मिल है राजकारण में महिलाओं को सिर्फ समय एन के बारे में बोलूँगी कि आपको भी मालूम होगा कि हमारे पवार साहब हैं कि जिन्होंने हमें जो रिजर्वेशन दिया है तो आपको ये भी मालूम होगा कि जो स्थानीय स्वराज्य संस्था में आ गए सारे फायदे मिलेंगे तो अभी जो आने वाले इलेक्शन में आदर्य पवार साहब और हमारी जो पार्टी है ज़्यादा से ज़्यादा हमारे महिलाओं को औरंगाबाद में है सीखते हैं हाँ अभी वो तीन चार जनों ने जो खेला है तो तो मैं खुद महिला अघाड़ी से हूँ पश्चिम महाराष्ट्र भारत तो मैं भी बात रखूँगी कि हमारे सब जो बहुत दिनों से बहुत सालों से काम कर रहे पक्ष के साथ रहे हैं तो, तो मैं भी खुद सकता है थैंक यू क्या करेंगे हमारे कई ने तो बहुत अच्छे तरीके से बात करें और जो ये बीजेपी सरकार जान कर जो कोल्हापुर का मस्जिद पे दंगा हो मस्जिद के ऊपर जाकर जो तोड़फोड़ कर उसके बाद हमारे पैगम्बर भरत सल के ऊपर जो उन्होंने महाराज में जान बुझ कर बोलने लगा उसके बाद बीजेपी तो का अमदार डेढ़ कोटा चार कोटा नहीं बोलूँगा मैं उसको मैंने एक जिम्मेदार जान बुझ कर रहने वाला तो कई दिन वो कांग्रेस में भी था हर पक्ष छोड़ के जाके ऐसे फडनडीस ने दो जानवर पाल के रखा है तो एक अपने शहर में भी है पच्ची में है कोई बोलते रहते थे और उन्होंने तो हाथ पार कर दिया जो कल जो बोला होने नहीं एक बोलने लगा दी उसको उसको एक ये जो समाज है मुस्लिम समाज एक बहुत सहन करने वाला समाज है हमारे तो पागम्पुर में रोज कचरा डालते थे भी तो हम उनको सहन करते थे जो इतने फतरे मारे घूम गया अल्लाह तला ने उनको पहाड़ों में दबाने का भी बोल दिए थे अगर रसूल ने बोला कि नहीं ये आने वाले वक्त ये समाज समझ जा रहा मिलता आज वो समाज और वो इलाका आज भी देखते से उदू को मान जा है तो ऐसा ये समाज है जो उनको टारगेट बनाया जा रहा है सहन रहे मगर एक सहन की भी शक्ति नहीं थी एक स्त्री में तक दबाते और जब छुपती ना कही तो कहीं कहीं नहीं रहती थी तो आने वाले वक्त में जो जानबूझकर जो ये कराया जा रहा है बीजेपी भी करा जा है जो हुआ ओ मराठा करारी मराठा मुस्लिम करारी जो उनको जो लोकसभा के अंदर मुस्लिम ओ हर समाज में जो जो मतदान देके के जो यहाँ से महाविकास को चुन के आए वो तकलीफ है तो उनको कुछ ना कुछ कराना है तो मैं हम बोल रहे कि भाई महीना दो महीने थोड़ा सहन करो एक सहन करें अब दो महीने ये करेंगे पर दो महीने के बाद अपनी सत्ता आएंगी और इन शाह वो तो कहीं नहीं बोलेगी सौ टक्के आने हैं तो उसके लिए इन्हों कुछ ना कुछ करा रहे तो गृह मंत्री ने दोनों मुख्यमंत्री ने जो इन्होंने जो कल बोला जो महाराज वो बोलने के बाद ही मुख्यमंत्री उनके मानी पर माने लगा कि बैटरा आज तक उन्हें अरेस्ट नहीं हुआ ऐसा अगर कुछ दूसरा समाज करता था तो आज उसको जेल में डाल देते मगर ये जान बूझ के करा रहे लोग दुनिया दिख रही महाराष्ट्र देख रहे पर आने वाले वक्त में तुम्हारा को सारी दुनिया दिख रही तुमको सैन्य में और तुम गिरने आ रहे वो तो गिरने आए ये इसलिए कर रहे महाराष्ट्र में दंगे कराने का लग रहा है सौ टक्के कराने के लिए तो बोले जा रहा ना ये जो करना है इसीलिए बोले जा रहा तुमको सौ टक्के कराना है अब लेने ना देने का उसको बुलाए इतनी बड़ी रैली निकाले जो उसके ऊपर आज कितने बड़े कितने गुन्दे दाखिल हुए महाराज के ऊपर फिर उसको बोले वो मैं बोला ना कि मराठा समाज का है नहीं महाराज मैं बोल रहा उसके अगर उंगली निकाल मराठा समाज में हम रहते मराठा समाज इतनी इज्जत करता अभी तई ने बोले शिवाजी महाराज के साथ पूरे मुस्लिम थे वो मराठा माने जाते हैं वो जरंगे पाटिल मराठा माने जाते अरे मुसलमान हर जगह जहरंगे पाटिल बॉम्बे को जा रहा था तो उसको पानी पिला रहे थे तो में रखे मदरसे में रखे वो एक समाज है मुस्लिम समाज सबको उन्हें देखता और मराठा समाज ओरिजिनल जो, जो मराठा समाज है ना जैसा जहरंगे पाटिल जैसा छत्रपति शिवाजी महाराज वो तो कभी उनके पास तो सब मुस्लिम ही थे तैने उन्होंने पूरा इतिहास बताया तो ये जान के फडनवीस ओ को अलग करना चाह रहे हैं मुसलमानों को अलग करना चाह रहे हैं मराठों को अलग करना चाह रहे और जान जुट के दंगा कराना है उनको और इलेक्शन भी बढ़ा रहे इसीलिए लोकसभा इलेक्शन में नौजवानों से अपील है कि दो महीने सबर करो सबर का फल बेटा है आज अपने को ये दो महीने करो अपनी वो फॉम तो है कि सैन करने की फॉर्म है वो महीने सैन करो ये दंगा है दो महीने के बाद क्या होगा इनशाला अपनी सरकार आएंगी तो इन श्ला इसके बाद में ऐसा अपमान है इसको सुकून रहेगा ऐसा

और इन आने जाने औरंगाबाद की बात की जाए तो आपके फॉर्म वाटप चालू है तो अभी तक कितने लोगों ने फॉर्म भरे हमारे पास तीस से पैंतीस लोगों ने अभी तक फॉर्म भरे आज मैंने खुद भरा आज हमारे पूरे सब जितने भी लोग हैं उसने हमारी ये छाया थे तय है या महिलाएं पूरे हमारे तीस से पैंतीस यहाँ पे भरे और हम तीनों विधानसभा से हमारी मांग है कि हमारे, हमारे यहाँ से हम तीनों विधानसभा से हमको यूनिवर्सिटा जनता का एक सवाल है कि मुस्लिम कैंडिडेट औरंगाबाद में चाहिए एम एल तो आपकी तरफ से क्या है मतलब आप भी एक मुस्लिम है और शहर अध्यक्ष है तो आपने बात की एक की क्या बात है मैं उनकी बोली कि जहाँ पे मुस्लिम समाज ज़्यादा है वहाँ पे इनशाला वो पार्टी ऐसी हमारी पार्टी है ऐसा नेता है वो हमरे देखो दस लिए और आठ चुन गला है आज हम जो भी जहाँ पे से हिंदू मुस्लिम नहीं जहाँ से सीट आती जो उसको चाहते वहाँ से हमारी सीट हमारा नेता देंगे हमारे पास ना हिंदू है ना मुस्लिम है जो जिसकी क्षमता है अगर से हमारी भी चुन के आ रही वहाँ पे उसको सीट मिलेगी और हमारी ऐसी पार्टी है हम सब मिलकर कोई जात नहीं देती अगर यहाँ से जो सक्षम है सक्षम है तो। उसको अगर टिकट हमारी देती हम सब मिलकर उसको लड़ेंगे और चुन भी भी आपके सामने कितनी बड़ी चुनौती है इतने उम्मीदवार बैठे लेकर जा चुके हैं और टिकट एक भी मिलने वाला है तो आपके सामने कितनी बड़ी हमारा नेता हमारा नेता ऐसा है और हमारी पार्टी पहले से हमने तय कर हमको दिक्ष दिक्ष है हमको शपथ शपथ लिख के दिए हमने क्योंकि जिसको भी अगर पार्टी हमारी टिकट दी किसको भी दे हम उसको पूरे जान माल लगा के हम उसको चुना के लेंगे ऐसा नहीं कि वो जात का ही है मराठा है मुस्लिम है कुछ भी हमारा जो भी चुनके आते हैं उसको टिकट दिए दे जाएगा तो वो हम उसको चुना के ले करेंगे तो थैंक यू